रहा तीन ट्रांसमिशन लाइन जिसमें आप इस साउंड को सुन सकते हैं। पहला, हम इसका रीजन जानते हैं कि ये क्यों उत्पन्न होता है। तो फ्रेंड्स, इसका जो पहला रीजन होता है वो कोरोना इफेक्ट के चलते। अब आप ये मत समझ लीजिएगा कि कोरोना इफेक्ट चाइना वाला, यानी जिससे अभी पूरा विश्व त्रस्त है, वो ये कोरोना नहीं है। इसको हम इलेक्ट्रिकल कोरोना बोलते हैं और ये इंसुलेटर के पास लगता है। और ये फिगर में आप देख रहे हैं, ये है इलेक्ट्रिकल कोरोना। अगर आपको इसके बारे में जानकारी चाहिए तो मैं इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा, आप देख लीजिएगा। पहले समझते हैं कि ये कैसे उत्पन्न करता है। एक्चुअली फ्रेंड, जो हम कंडक्टर यूज करते हैं वो एयर में ओपन